हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। ये मेरा पहला फर्स्ट वीडियो है। मैंने एक व्लॉग भी बनाया हुआ है बट दिस इज़ जस्ट अ वीडियो टू हेल्प एवरीवन बिकॉज़ आई थिंक अभी आजकल बहुत ही ज़्यादा ये वायरल एंड फ्लू एंड कॉफ का सीज़न चल रहा है, तो आई थॉट कि आई शुड मेक अ वीडियो on this topic to answer some of the questions which commonly arise। जिन जिन लोगों को कॉफ़ होती है तो वो सोचते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कौन सी मेडिकेशन लेनी चाहिए। तो आई एम हियर टू हेल्प यू विद दैट। Alright, पहले let's define what is cough. So cough is basically आपकी बॉडी का एक तरीका होता है कि जिससे सारी कोई गंदगी या कोई भी चीज़, डस्ट, पोलन या स्मोक हो, तो उसको आपकी बॉडी जो है नेचुरली, एक नेचुरल रिफ्लेक्स भी होता है जो आपके एयरवे को क्लीन रखती है बेसिकली। बट समटाइम्स ये कॉफ कैन ऑल्सो इंडिकेट कि आपको कोई इलनेस है, कोई प्रॉब्लम है। नाउ व्हाट यू कैन डू इज़ दैट जब भी आपको कॉफ़ हो तो यू नीड टू फाइंड आउट कि ये कॉफ़ कैसी है, ओके? नॉट जस्ट कि हम लोग क्या करते हैं कि हमें कॉफ़ हो गई, फ्लू हो गया है, हमें कोल्ड हो गया है, तो मतलब इसके लिए हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं और हम इसके लिए ये ले लेते हैं, हम वो लेते हैं। बट फर्स्ट ऑफ ऑल ऑब्वियसली ऑलवेज़ फाइंड आउट कि कॉज़ क्या है उस कॉफ़ की, एंड वो कॉफ़ की नौइयत कैसी है, एंड वो कॉफ़ है क्या बेसिकली। सो कॉफ़ होती है 4 टाइप्स की। एक होती है वेट, ड्राई, पैरोक्सिस्मल या फिर क्रूप। क्रूप मोस्टली जो बच्चे होते हैं उनको होता है, इसलिए मैं वो मेंशन करना चाहती हूँ क्योंकि दिस वीडियो विल बी हेल्पफुल फॉर एडल्ट्स एंड बेबीज़ एज़ वेल। हाँ, तो वेट कॉफ़ में आपको वेट कॉफ़ वो होती है कॉफ़ जिसके अंदर आपकी ऑब्वियसली म्यूकस आता है, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड वेट, एंड इट कैन आल्सो बी कॉल्ड प्रोडक्टिव कॉफ़। उसमें ये होता है कि अगेन यू सी के आपकी कॉफ़ 3 दिन से है, 2 दिन से है, 4 दिन है, कुछ हफ्तों की है या बहुत हफ्तों की है या महीनों से है। तो डिपेंडिंग ऑन दैट योर कॉफ़ एंड योर ट्रीटमेंट टू दैट कॉफ़ विल बी डन। सो वेट कॉफ़ के अंदर आपके आ जाते हैं कोल्ड एंड फ्लू, ओके? कोल्ड एंड फ्लू एक अलग चीज़ है, देन यू माइट हैव निमोनिया, you might have bronchitis, which is also a inflammation of your bronchioles। bronchioles क्या होते हैं? आपके lungs में वो एयर पॉकेट्स होती हैं जिसके अंदर से एयर वे इन एंड आउट होता है, एंड इट हेल्प्स यू टू ब्रीथ बेटर। बट अगर वो कंस्ट्रिक्ट हो जाए, उसमें कोई इन्फ्लेमेशन आ जाए, तो आपको ब्रीदिंग में भी इश्यूज आ सकते हैं। सो हेंस ब्रोंकाइटिस एंड एस्थमा कभी कभी लोगों को सेम लगता है क्योंकि अस्थमा में भी अगेन वीजिंग होती है, ब्रेथलेसनेस की प्रॉब्लम आती है, तो देन यू वुड लुक आफ्टर कि नहीं मेरे शायद आई हैव दैट डिजीज। बट अगर आपको सिर्फ कॉफ हो रही है विद नज़ला एंड एवरीथिंग, देन मे बी इट्स जस्ट अ वायरल और अ फ्लू। बट अगर आपको उसके साथ ब्रीदिंग इश्यूज आ रही हैं, आपको कोई और प्रॉब्लम्स आ रही हैं, देन मे बी you might be having pneumonia, you might be having something else। So very very important ये बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि firstly treat the cough at home, okay? उसमें क्या आता है, you can take warm gargles, you take plenty of fluids meaning not कि आप कोक या ऐसी चीज़ें लें। अगेन यू कैन हैव वार्म फ्लूइड्स, चाय ले सकते हैं आप, जिनको चाय का बहुत शौक होता है, और आई मीन जितना गर्म पानी पी सकते हैं आप पिएं, सूप पिएं, एंड ट्राई टू ट्रीट योर कॉफ एट होम। इवन अगर आपको लगता है कि आप थोड़ा सा कॉफ सिरप ले सकते हैं, तो हैव दैट। सो डू दीज थिंग्स एट होम फर्स्ट, एंड विद इन अ वीक ये आपका क्लियर अप नहीं होता है, then you can go on to other possibilities, then you can go on to antibacteria, antivirals या जो भी आपको लगता है कि आपको है प्रॉब्लम, right? So I think that is the best way to do so। Then you might have dry cough, maybe you have the same possibilities, you can have uh, you can have pneumonia, you can have bronchitis, you can have again these same issues you can have, but the difference is that it is dry। So ड्राई कॉफ मैंने आपको बता दी, इज द सेम, can have the same causes, but again try to treat it at home first, and then you can go to the doctor and you can
find out if it's serious or not. Now, some things that I really want to mention कि when you should seek the doctor. You should seek the doctor first when your cough has been there for more than a week and it is not going. Secondly, when you have any breathing issues and you are not able to breathe properly, then. थर्ड, व्हेन यू हैव अ हाई ग्रेड फीवर बच्चों के लिए बहुत कम होता है, बच्चों के लिए एटलीस्ट इवन इफ इट्स 100 यू शुड गो टू द डॉक्टर, बट हम लोगों के लिए 100 से आप पैरासिटामोल लें एंड ट्राई टू फिक्स योर, बट अगर आप फॉर एडल्ट्स एटलीस्ट 102 or so, then you should seek help. Okay. And third, oh sorry, fourth, fourth would be कि if you have any kind of a chest pain or you're feeling chest pain, तो maybe sometimes आप इतना cough करते हैं कि you might even have little fractures on your rib, right? So that can also be a problem. So these are the four main things that I wanted to tell about cough. And paroxysmal cough मैंने mention की थी. That means कि जब आपको नींद में कॉफ आती है, तो उसको पैरोक्सिस्मल कॉफ कहते हैं। तो दैट कैन आल्सो बी ड्यू टू एस्थमा, मोस्टली ड्यू टू एस्थमा होता है, या सीजनल एस्थमा जिन लोगों को होता है। तो और इवन लोग जो बहुत एक्सेसिव स्मोकिंग करते हैं उनको रात में खांसियाँ आती हैं, तो वो ये कंप्लेन करेंगे प्रोबेबली कि हमें महीनों से ये कॉफ आ रही है, यू नो। तो एक्चुअली आई जस्ट वांटेड टू मेक अ शॉर्ट वीडियो, बट ये फिर भी 6 मिनट की हो गई। तो अगर फिर भी आपको कोई सवाल है, then do let me know in the comments, and do let me know any other comments, or sorry, topics that you would like me to cover, then I will cover that. And again, I mentioned croup के लिए please be very very careful, because croup is a very serious disease, although it goes away on its own बच्चों में। उसमें ये होता है कि बच्चों को कॉफ होती है, फीवर होता है कुछ टाइम के लिए, बट उसमें जो द सिग्निफिकेंट थिंग इज़ दैट क्रूप जो होती है उसमें एक बार्किंग कॉफ होती है, जैसे कुत्ता खांसी। तो इस तरीके की आपको आवाज़ आएगी, तो दैट यू कैन नॉट मिस फ्रॉम एनी अदर कॉफ, तो दैट यू विल बी एबल टू आइडेंटिफाई। तो व्हेन यू हैव अ बेबी, जस्ट मेक श्योर कि वो बार्किंग कॉफ नहीं है, इट्स जस्ट अ नॉर्मल कॉफ। एंड या, तो आई थिंक आज के लिए अभी के लिए एटलीस्ट दिस शुड बी इनफ। एंड